उदासीन अरिमित हित सुनत जरहि खलरीति जानी पानी जुग जोरी जन बिनती करई सा प्रीति। सियावर रामचंद्र की जय, लखन लाल की जय, वीर हनुमान की जय, गणेश जी कार्तिक जी की जय, जय भोलेनाथ की जय, जय जय सिया राम की जय। दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिश की निहोरा तिन्हा निज ओर न लाऊ बभोरा। बायस पालियहि अति अनुरागा हो ही निरामिष कबहु किम कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चुकेंगे। कौवों को बड़े प्रेम से पालिए परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बांधव शांत असज्जन चरना दुख प्रदऊ भय बिच कछु बरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि मिलत एक दुख दारु न देहि। अब मैंने संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना उपजहि एक संग जग माहि। जल जजो कजिमि गुण बिलगाहि। सुधा सुरा सम साधु असाधु जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं परंतु एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोकों की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रसाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। बालयना भल निज निज करतूति लहत सुजासया पलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु गरलयना लयाल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जनता सब कोई जो जेहि भाव निकटे ही सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष से अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध है। इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भालो भलाई ही पै लहई निशाचाई ही निचू। सुधा सराही अमरता गरल सराही उमीचू। सियावर रामचंद्र की जय। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किया करता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में।
फलय घय गुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उधाही अवगाहा। तेहि ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भाले उपोच सब विधि उपजाए, गानी गुण दोष वेद में बिलगाए। कहि वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु या साधु सुजाति कुजाति। दानव देव उच्च अरु नीचु, अमिय सुजीवनु माहुर मीचु। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य अलक्ष्य रंक अवनीशा। काशी माग सुर सरी क्रमनासा, मरु मर महिदेव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, निगमा निगम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति, दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष सुजीवन या सुंदर जीवन, मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता रंक राजा, काशी मगध गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग नरक अनुराग बैराग, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में है। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व किन्ह करतार, हसंत हंस गुण गहि पै परिहरि बारी। विकार सियावर रामचंद्र की जय, लखन लाल की जय। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। आस विवेक जब देई विधाता, तब ताजी दोष गुण ही मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरियाई, भले प्रकृति बस चूकई भलाई। विधाता जब इस प्रकार हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग या साधु ही माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारी हरिजना जी मिले ही, दाली सुख दोष बिमल जसु देहि जेहि। खालौ कराही फल पाई सुसांगो, मिटई न मलिन सुभाउ अभांगो। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता।
लाखी सुबेश जग पंचक जेऊ, बेस प्रताप पूजियाही तेऊ। उघर ही अंत न होई निबाहु, काल ने मिजिमि रावण राहु। जो विषधारी ठग है उन्हें भी अच्छा साधु का सा भेष बनाए देखकर भेष के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे कालनेमी रावण और राहु का हाल हुआ। कियहु कुबेशु साधु सन मानु, जिमि जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है। जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ाई रज पावन प्रसंगा, कीचहि मिलाई नीच जल संगा। साधु या साधु सदना सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनिगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वहीं नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगति कारी खहोई, लिखिए पुराण मंजुमासी सोई। सोई जलया नलया नील संघाता, होई जलाद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिख कहलाता है। वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भेषज जल पवन पट पाई, कुजोग सुजोग होहि कुबसतु। सुवस्तु जग लखहि सुलक्षण लोग, सियावर रामचंद्र की जय। जय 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 लखन लाल की जय। जय सिया राम सिया राम सिया राम, जय जय सिया राम। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। अगला प्रसंग दूसरे दिन। बालकांड सुनने के लिए भक्त लोग सब्सक्राइब कर लें।